आप भी अपने पुराने फ्रिज से हो गए हैं परेशान और ढूंढ रहे हैं एक ऐसा मात्र स्थान जहां पर आप अपना पुराना फ्रिज एक्सचेंज करवाकर नया फ्रिज लेना चाहते हैं, तो देर ना करें दोस्तों, जल्दी आइए मोहित मोबाइल पर, जहां पर आपको सिंगल डोर एवं डबल डोर की संपूर्ण सारी रेंज सभी कंपनी में अवेलेबल मिलेगी। हमारे यहाँ आपके पुराने रेफ्रिजरेटर एक्सचेंज कराने पर भी मिलेंगे उसके बढ़िया दाम, और साथ ही में चाहे आप ले सिंगल डोर या डबल डोर, कैश एवं फाइनेंस दोनों कंडीशन में है, आपको फ्रीजर के साथ में मिलेगा निश्चित उपहार मोहित मोबाइल की तरफ से बिल्कुल फ्री। तो जल्दी विजिट कीजिए मोहित मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक्स पर और अपना पुराना फ्रिज देकर ले जाइए अपना नया फ्रिज।